बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सनाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। लाहौर भाटी गेट में लगने वाली आग का मौमा अभी तक हल नहीं हो सका। कई रोज़ गुजर गए हैं, 10 अफराद झुलस कर इस आग की नज़र हो गए और मौत के मुंह में चले गए। एक शख्स नीचे आता है और बाहफाजत उसे एक खरोच तक भी नहीं आती और वो वहाँ से निकल के आता है जहाँ पे बाकी दीगर 10 लोग मौजूद होते हैं। वो क्यों नीचे नहीं आए? डे वन से ये सवाल जो है इसका अभी तक कहीं से जवाब नहीं मिला। पुलिस इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं कर रही? केस को दबाया जा रहा है। असल जो मुजरमान हैं इस आग लगाने के पीछे, उनको कौन छुपाने की कोशिश कर रहा है? फैमिली के जो लोग बच गए हैं इस पूरे जो भी ये सानिया हुआ, वो लोग जो हैं वो खामोश क्यों हैं? क्यों कोई इस पे खुल के बात नहीं कर रहा? आज की वीडियो में इस पे डिटेल जो है वो बात करेंगे। और सबसे बड़ी एक जो चीज़ अब नज़र आ रही है इस केस के अंदर कि ज़ुहैब जो है वो जिस तरीके से बचा है इस पूरे सानिये में, लेकिन क्या नाज़रीन आप समझते हैं कि कोई किसी एक बंदे के 10 घर के अफराद जो हैं वो दुनिया से चले जाते हैं और वो उसको कितना अर्सा लगता है ट्रॉमा में से निकलने में? क्या वो 4 5 6 दिन में इस ट्रॉमा से निकल जाता है? किस तरीके से निकलता है? मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं है। लोग हमसे क्वेश्चन करते हैं जब हम कोई रिपोर्ट बनाते हैं, वीडियोस बनाते हैं कि इसके ऊपर जो है वो बात करें। ये जो मामला हुआ है ये इतना सादा मामला नहीं है और हमें बात भी इस पे इसलिए करनी पड़ती है। हम किसी का जो जज्बात है वो मजरूह नहीं करना चाहते जिस फैमिली के साथ ये सानिया हुआ, लेकिन एक बंदा इस सानिया में बच गया और उसने अब अपना जो टिकटॉक आईडी है वो ऑपरेट करना शुरू कर दिया है। और जो आदिल था एडवोकेट, जो ऊपर जल के मौत के मुंह में चला गया, नौजवान लड़का था, उसकी अभी शादी भी नहीं हुई थी, वो क्यों नहीं नीचे आया? इसको ज़ुहैब को ही क्यों नीचे भेजता है? और वो उस कमरे में सब जल के मर गए, उस कमरे से बाहर नहीं आए। एनी शाहदीन जो सामने आए हैं, कुछ लड़के जिन्होंने और चैनल्स को भी इंटरव्यू दिया है, वो भी आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी कि उन्होंने क्या देखा मंजर जब रेस्क्यू वालों ने आग बुझाई। जो सबसे पहले अंदर गए हैं उन्होंने क्या मंजर देखा और वो मंजर किस चीज़ की अक्कासी कर रहा है कि क्या ये आग लगी या ये आग लगाई गई? क्या उन लोगों को कमरे में बंद करके बाहर से कुंडी लगा दी गई थी? क्या मामला थे? तो ये बहुत सी चीज़ें हैं। अब ज़ुहैब है, ज़ुहैब ने अपना जो है वो अकाउंट टिकटॉक ऑपरेट करना शुरू किया है और उसके ऊपर भी लोग बहुत से कमेंट कर रहे हैं कि इतनी जल्दी ज़ुहैब जो है जिसके घर के 10 अफराद दुनिया से चले गए हैं, बड़ी जल्दी वो इस ट्रॉमा से बाहर आ गया। उसकी वालदा, उसका भाई, उसकी भाभी, उसकी बहन और एक अहले मोहल्ला के कुछ लोग हैं जिनसे मेरी बात हुई। वो लोग ये बताते हैं कि इनकी जो बेटी थी, बेसिकली जो 4 बच्चों के साथ इस वक़ूआ में जली, उसके बड़े बड़े बच्चे थे। 18 साला बेटी, 16 साला बेटा, फिर 12 साला बेटी, फिर कोई 9-10 साल का एक बेटा। चारों बच्चे जो हैं वो बड़े बच्चे थे, नीचे उतर के आ सकते थे। इनकी जो ज़ुहैब की बहन है वो भी आ सकती थी। भाई जिस रास्ते से ज़ुहैब नीचे आया है, बता रहा है कि भाई बहुत आग लगी हुई थी, मैं निकल के आया। ज़ुहैब को नीचे भेजा कि तुम दरवाज़े खोलो। ये इसका भाई क्यों नहीं नीचे आया? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। क्यों वो सब लोग ऊपर ही क्यों बंद होके रह गए? उन्होंने कोई हिलजुल क्यों नहीं ऊपर की? भाग दौड़ क्यों नहीं की? ये बहुत सारे सवालात हैं इस केस को लेके। वो उस कमरे में क्यों रहे? देखें, एक अंडरस्टूड सी बात है, किसी जगह पे आग लगती है, ऊपर वाले पोर्शन में आग लगी है, ज़ुहैब नीचे भागा, तो वो 10 फैमिली के लोग क्यों नहीं नीचे आए? ज़ुहैब बाहर निकल आया नीचे आके, तो बाकी लोगों ने भी नीचे से बाहर निकल आना था। सो ये सब लोग क्यों नहीं बाहर आए? और इस पे तहकीक जो है थोड़ी बहुत पुलिस की तरफ से की गई, लेकिन अब जो है इस पे कोई इन्वेस्टिगेशन वगैरह जो है वो नज़र नहीं आ रही है होती हुई। हालांकि ये इतना सादा केस नहीं है जितना इसको बनाने की कोशिश की जा रही है कि आग लगी और बस 10 अफराद जल के मौत के मुंह में चले गए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
क्योंकि ऊपर से एक इंसान जो उन 10 लोगों के साथ बैठा हुआ बातें कर रहा था, जो उनके साथ उस कमरे में मौजूद था, वो वहाँ से उतर के बाहिफाजत नीचे आ गया। बाकी लोग क्यों नहीं आए? ज़ुहैब को ही क्यों चूज़ किया उसके भाई ने कि तुम नीचे जाओ, वो खुद क्यों नहीं नीचे आया? और फिर जो ज़ुहैब का भाई है एडवोकेट आदिल, वो अगर लोगों को फ़ोन करता रहा है तो नीचे क्यों नहीं आया? जहाँ पे आग नहीं लगी, नीचे वाले पोर्शन में क्यों नहीं उतर के आया? बड़े बच्चे थे, इनकी भाभी जो है उसके 2 बच्चे थे। अच्छा जी, इनकी सिस्टर के बारे में कुछ चीज़ें आप सामने आ रही हैं कि वो जो हैं वो अपने हस्बैंड के साथ झगड़ के जो है यहाँ पे आई हुई थी, काफ़ी अरसे से अपने 4 बच्चों के साथ यहाँ पे रह रही थी अपनी वालदा के पास। और जैसे कि ये सारा वक़ूआ हुआ उनकी ससुराल में से इनकी बहन के या उनका खामद कोई भी आज तक नज़र नहीं आया कहीं मीडिया पे या वैसे। क्या मामलात थे? क्या इतने ज़्यादा उनके क्लैशेस थे? क्या इतने ज़्यादा उनके मसाइल थे? अब ये कहा जा रहा है, जो ज़ुहैब के वालिद से बात की गई तो उनका ये कहना था जी कि उनकी 1-2 रोज़ पहले सुलह हुई थी और मेरी बेटी ने अपने घर वापस चली जाना था। जिस रोज़ जाना था उसी रात जो है वो आग लग जाती है। ये बड़ा ही मशकूक मामला है। और ये इतना केस जो है ये इतना सीधा केस नहीं है जिस तरह इसको बनाने की कोशिश की गई। सारा कुछ जला दिया गया घर के अंदर। अब जी ऐनी शाहिद जो हैं वो जब मौके पे पहुंचते हैं जो लोग, उनका ये कहना है कि जब हम ऊपर से नीचे उतर के गए, अब आप ये देखें कि जो ममती वाला एरिया है वहाँ भी ये लोग किसी तरह जा सकते थे, वहाँ भी नहीं गए। उस कमरे से ये लोग बाहर नहीं निकले। वो दरवाज़ा जल के जो है वो नीचे गिर चुका था। जिस दरवाजे को शायद इन सबको अंदर बंद करके कुंडी लगा दी गई थी कि कोई बाहर ना आ सके, वो दरवाज़ा जल के नीचे गिर चुका था। जो ऐनी शाहिद है लड़का जो मौके पे मौजूद था, उसका ये बताना था कि जब मैं नीचे गया मैंने देखा एक लड़की उस कमरे में दरवाजे के पास जहाँ दरवाज़ा जला हुआ था बिल्कुल सामने खड़ी थी दीवार के साथ और स्टक थी, सिर्फ अपने हाथ हिला रही थी। और मैंने उसे 2-3 दफ़ा कहा कि आप बाहर आ जाएं, सीढ़ियों की तरफ आएं, लेकिन उसको कुछ सुनाई नहीं लड़की को दे रहा था, सिर्फ वो हाथ हिला के मदद मांग रही थी। उसके बाद उसने कहा एक बच्चा पास जो है वो जला हुआ पड़ा हुआ था, यानी जो इनकी भाभी का बच्चा था वो जला हुआ पड़ा था और इनकी भाभी बेसिकली जो ज़ुहैब की है वो खड़ी हुई थी और हाथ हिला रही थी। ठीक है, अब वो बच्चे को उसने पकड़ना चाहा, उसने कहा बच्चा नीचे गिरा हुआ था और मैंने उसे पकड़ना चाहा तो बच्चे का जो स्किन है वो भी उतर रही थी। बड़ा ही दिल खराश वाक़या है और इसकी जितनी इस वाक़े की मज़म्मत की जाए कम है। बड़े ही बेहमाना तरीके से ये आग लगाई गई और कुछ भी नहीं पूरे घर में छोड़ा गया। दरवाज़े तक जल के जो है वो राख हो गए और वहाँ पे जो डेड बॉडीज़ थी, जो उनकी कंडीशन है उस कमरे के अंदर, जिस हालत में कोई बैठा हुआ था उसी हालत में बैठा उस कमरे में। वो सीधे नहीं हुए, वो खड़े नहीं हुए, उन्होंने भाग दौड़ नहीं की, वो ऊपर की तरफ नहीं भागे, वो नीचे नहीं आए, वो बिल्कुल कंबल लपेटते, कोई मोटी चादरें लपेटते, किसी तरीके से चले। ज़िंदगी मौत तो खुदा की ज़ात के हाथ में है। एटलीस्ट जब इंसान को लगता है कि कोई ज़्यादा मुश्किल बन गई है, वो थोड़ा हाथ पांव मारता है, वो भागने की कोशिश करता है, जहां आग लगी है वो वहां से निकलने की कोशिश करता है। उन्होंने कोशिश क्यों नहीं की? ये इस सवाल का जवाब आज तक नहीं मिल सका। ज़ुहैब की जहाँ तक बात है, ज़ुहैब नीचे आता है और ज़ुहैब आके जो है वो बाहफाजत, पहले ज़ुहैब ने कहा जी मैं जला हूँ, मेरे बाल जल गए, मेरे हाथ जल गए। ज़ुहैब की एक खरोच तक नहीं ज़ुहैब को आई, कहीं उसको खराश नहीं आई, जलना तो दूर की बात है। सो ये इन्वेस्टिगेशन होना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं इस पूरे केस के ऊपर वीडियोस बना रही हूँ और किसी को ये फील होता है, किसी के जज्बात मजरूह होते हैं या किसी को लगता है कि जी इसके ऊपर इस तरह की वीडियोस बना के जो है जिनके साथ ये सानिया हुआ है तो उनके जज्बात मजरूह किए जा रहे हैं, तो अगर उनको ऐसा लगता है तो लगता रहे, क्योंकि हमें इस चीज़ का हमें लग रहा है कि समथिंग इज़ रॉन्ग, कुछ ना कुछ इस पूरे मामले में गलत ज़रूर है, जिसका जवाब मिलना ज़रूरी है। ये गुत्थी जो है वो सुलझनी ज़रूरी है। और ज़ुहैब की जो बहन का मामला बताया जा रहा है कि उसके शोहर के साथ मसाइल थे, झगड़े थे, वो अपनी माँ के पास रहती थी, क्या मामला थे, ये भी इन्वेस्टिगेशन होनी बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें हैं, अगर इनकी कोई गुत्थी नहीं सुलझेगी
तो कैसे इस केस की समझ आएगी, क्योंकि इसको सिर्फ यही दिखाया जा रहा है कि जी आग लगी सिंपल सी, और आग लगने के बाद जी है। अब देखें, सबसे पहले कहा गया, जुहेब ने आके कहा जी कि फ्रिज जो है उसका कंप्रेसर ब्लास्ट हो गया है। हालांकि जुहेब को भी पता नहीं, वो अपने कोई 5 से 6 बयान बदल चुका है। या तो हो ना एक स्टेटमेंट हो, पहले कंप्रेसर फटा, कंप्रेसर के बाद जी पता नहीं आग ऊपर लगी, आग नीचे वाले पोर्शन से शुरू हुई, ये फिर ये स्टेटमेंट आ गई, फिर जी ये शॉर्ट सर्किट से आग लगी, बिजली का कोई मसला हुआ वहाँ से लगी, फिर चौथी स्टेटमेंट जी हमें लगा कि जो एसी का आउटर है उसको कुछ हुआ, वहाँ से आग लगी, ऊपर हुआ कुछ या नीचे हुआ, हमें कुछ पता नहीं। यानी इतनी ज़्यादा स्टेटमेंट्स बदलने के बाद लगता है आपको कि ये मामला इतना सीधा है जितना बताया जा रहा है। और इस तरह का केमिकल यूज़ किया गया, जो फ्रांसिक की रिपोर्ट आई है कि जिसने ये आग जो है इसको ज़्यादा भड़काया, इसको पूरे घर में फैलाया, और ये आग इतनी फिर भड़की कि इसने कुछ भी नहीं छोड़ा, और देखते ही देखते 15-20 मिनट में सब लोग जल के मर गए। और उनकी जो डेड बॉडीज़ की हालत थी, जिन्होंने एनी शाहदीन ने देखा, रेस्क्यू वालों ने तो कानों को हाथ लगाते, जो उस वक्त सूरत हाल थी। और आपने वीडियोस देखी होंगी, जो सूरत हाल है वहाँ पे जिस तरीके से आग लगी हुई है। सो ये 10 अफराद जो हैं ये नीचे नहीं आए, जुहेब अकेला नीचे आ गया, और जुहेब को उन्होंने कहा जी तुम रास्ता बनाओ, हम नीचे आते हैं, और वो वहाँ से जी बिल्कुल नहीं हिलेगे। बात जो है ना, मुझे समझ नहीं आती, मेरी समझ में ये मामला नहीं आता। एक जगह आग लगी हुई है और ऊपर 10 लोग मौजूद हैं, वो एक को कह रहे हैं जी तुम जाओ और नीचे रास्ता बनाओ, और जिसको नीचे भेजा है वो उनको नहीं बता रहा कि फ़लाँ जगह पे आग लगी, आप भी बाहर निकल आए, मेरे साथ ही आए नीचे। वो चला गया, बाकी लोग क्यों नहीं नीचे उतर सकते थे? ये बड़ा ही संगीन किस्म का मामला है, और ये सिर्फ मामले को लग रहा है कि सिर्फ कि जी आग लगी है और इसको मामले को रफा दफा कर दिया जाएगा। लेकिन ये डीआईजी ऑपरेशंस जो हैं उन्होंने भी इस पे एक रिपोर्ट जो है वो बनाई है। उनका कहना है कि ये जो आग है ये कंप्रेसर का मामला नहीं लगता, लेकिन लगता है कि जैसे जिस तरह फ्रांसिक की रिपोर्ट है कि कोई केमिकल यूज़ हुआ है, वैसे लगता है कि किसी चीज़ से जो है ये आग घर के अंदर ज़्यादा फैली है। और एडवोकेट जो अदील है वो अगर सबको कॉल करते रहे उस कमरे में बैठ के जहाँ पे आग लगी और सारे जल के मर गए, वो वहाँ से क्यों नहीं निकले? एक जवान बंदा जो सूझबूझ रखता है, जो लॉयर भी है, जिसको तमाम हर चीज़ की अक्ल भी है कि अगर हम ऐसी जगह पे बैठेंगे जहाँ पे आग ज़्यादा है तो हम सबकी जो है वो दम घुटने से भी हलाकत हो सकती है, हम जल जाएंगे, जल के मर जाएंगे। वो वहाँ से हिल नहीं रहा, वो बिल्कुल भी कोई हिलता जुलता नज़र नहीं आ रहा। ऐसे वैसे किसी जगह पे नहीं होता जैसे इस केस में हुआ है। सो कुंडी लगाई गई सबको अंदर बंद करके, या क्या मामला ऊपर हुआ कि जो कोई भी बंदा जो है वो नीचे नहीं आया? और इसकी तहकीक होनी बहुत ज़रूरी है, और अगर इसकी तहकीकात ना हुई तो ये फिर इतना सादा मामला नहीं है, ये सिर्फ एक कहानी है, घड़ी घड़ाई कहानी बताई जा रही है कि जी कभी कंप्रेसर फट गया, तो कभी शॉर्ट सर्किट हो गया, तो कभी फ़लाँ चीज़ होगी, और वो 10 लोग ऊपर आराम से बैठे रहे जलने के लिए और एक बंदा जो है वो नीचे आ गया। समझ नहीं आती ये सारी चीज़ें, इसकी तहकीकात होना बहुत ज़रूरी है। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।